हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर से जो लोगों को खराटे की प्रॉब्लम है और लोगों को पता नहीं चलता है खराटे आ रहे हैं और जो उसके साथ सो रहा होता है उनको बहुत परेशानी हो जाती है खराटे की वजह सुन कर। तो चाहे वो दिन में भी अगर सो रहे होंगे तब भी वो तेज़ खराटे लेते हैं। और खराटे लेने की बहुत सारी रीज़न होती है खराटे आते क्यों हैं। अगर कोई पर्सन कम पानी पीता है या उसकी किडनी अच्छे से काम नहीं कर रही होती है और हार्ट में प्रॉब्लम होती है और लीवर में प्रॉब्लम होती है, तो ये सब चीज़ें मिलकर के आपके खराटों की प्रॉब्लम को बढ़ा देता है। और ये नहीं पता होता आपको मेडिसिन खा रहे हैं उसकी गर्मी इतनी ज़्यादा होती है कि उसकी वजह से कि आपको खराटे भी बना देता है। तो अब इस सब चीज़ का ट्रीटमेंट हमारे आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर में पॉसिबल है, नेचुरल है और कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है, कोई एक्स्ट्रा मेडिसिन की रिक्वायरमेंट नहीं है। बस आपको ज़रूरत होती है कुछ पॉइंट्स लगाइए और अपनी खराटे की प्रॉब्लम को ख़त्म करिए नेचुरल तरीके से। और ये जो पॉइंट्स है अभी तो मैं TCM में बता रही हूँ, जिन्होंने TCM पढ़ी है TCM के नाम से समझ जाएंगे। बाकी लोग उसकी लोकेशन देख करके लगा लीजिएगा। और पॉइंट्स कलर से नहीं लगाने हैं, या तो उसमें ड्यूल मैग्नेट लगानी है जो बॉडी के लिए बनाई गई हैं। एक तरफ से वाइट होती है, एक तरफ से येलो होती है। नॉर्थ पोल साउथ पोल, यानी एक तरफ पॉइंट को एनर्जी को इंक्रीज़ करने का करता है, एक तरफ का डिक्रीज़ करता है। तो जिनके पास ड्यूल मैग्नेट नहीं है वो मेथी दाना लगा सकते हैं। मेथी दाना भी उतना ही अच्छा रिजल्ट देता है। और जिन लोगों को कन्फ्यूज़न है कि टोन करे सीडेड करे, तो वो लोग भी मेथी दाना को उठा के लगा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ज़रूरत होगी आपको ये डॉक्टर टाइप की ड्यूल मैग्नेट की। जिनके पास ड्यूल मैग्नेट नहीं हो मेथी दाना लगाइए। बार बार ये मैसेज मत करिए कि आपको क्या लगाए, मेरे ड्यूल मैग्नेट नहीं है। हर बार मैं बताती हूँ आप मेथी दाना लगा लीजिए, मेथी दाना लगा लीजिए। मेथी दाना हर घर में मिल जाता है, खाने की चीज़ है, खाने की चीज़ में डलता भी है। कुछ नहीं तो किसी भी किराने की दुकान से आप ले सकते हैं। फिलहाल अभी पॉइंट समझ लीजिए। पॉइंट हमारे मिडिल फिंगर से स्टार्ट करेंगे। जो ही रिंग फिंगर के साइड आएगा ये हमारा K3 है, जॉइंट के बिल्कुल पास में। और जॉइंट से थोड़ा नीचे, अपर जॉइंट से थोड़ा नीचे मिडिल जॉइंट की तरफ को ये K7 है। अब रिंग फिंगर और मिडिल फिंगर की जब सेंटर हमारी आती है और इसी सेंटर हमारे सीधे चलता हुआ नीचे पाम रिस्ट तक आएगा, तो ये हमारा पहला आ जाता है पॉइंट CV4, फिर आ जाता है CV6 और 3 पॉइंट हमें बैक में रहते हैं। ये बैक में हमारा पहला पॉइंट आता है जो रिंग फिंगर के पास को आता है, से सीधे लेंगे तो ये GB4 आता है। इसी से थोड़ा सा डिस्टेंस में मिडिल फिंगर का जब हाफ पर होते तो ये हमारा UB23 आ जाता है। और उसी की साइड में थोड़ा सा आ जाता है UB47। और अब आपको क्या करना है, एक ड्यूल मैग्नेट को, मतलब इतने ही जो इतने पॉइंट है उतने ड्यूल मैग्नेट आप अपने पेपर टेप में अलग अलग लगा लीजिए। ये देखिए जो स्किन को टच होना है वो येलो है और जो बाहर को दिखेगा वो वाइट है, यानी सारे टोन करना है, सारी एनर्जी प्लस होनी है। तो अब आप इसको क्या करिए, जितने पॉइंट है उनके सेपरेट मैग्नेट लगा लीजिए। और जिनके पास मैग्नेट नहीं है वो इस तरह से पेपर टेप पे मेथी दाना एक एक रखिए और एक एक पॉइंट पर अलग अलग लगाते चले जाइए। ये देखिए मेथी दाना भी लगा के दिखा दिया आपको, मैग्नेट भी। अब मैग्नेट हो या ड्यूल मैग्नेट 6 से 12 घंटे लगा रहने दीजिए। और जो ड्यूल मैग्नेट है डेली रीयूजेबल है और उनको प्रेशराइज नहीं करते हैं। और जो मेथी दाना है इसको इस तरह से प्रेशराइज़ करना पड़ता है। जब पहली बार लगाएंगे तो 5 बार प्रेशराइज़ करके छोड़ दीजिए, फिर जब भी टाइम मिले खाली बैठे हैं तो आप इसको प्रेशराइज़ करते रहिए। और जो मेथी दाना होता है डेली न्यू सीड्स लगती है, क्योंकि एक बार लगने के बाद वो ख़राब हो जाती है, अपना वर्क करके छोड़ देती है। और जो ड्यूल मैग्नेट है वो डेली रीयूज़ कर जाता है। ठीक है फिर इस पॉइंट को लगाइए और अपनी जो क्या कहते हैं कि बार बार खराटे आने की प्रॉब्लम को ख़त्म करिए। पानी अच्छे से पीजिए, खाने के साथ पानी नहीं पीना है। और जो खाना खाना है वो आपको रिफाइंड ऑयल नहीं खाना है। मस्टर्ड ऑयल खाइए, घी खाइए, मक्खन खाइए, मगर रिफाइंड ऑयल खाने से बचिए। ज़रूरत पड़े तो ना खाइए, घर में तो खासतौर पे रिफाइंड ऑयल को अवॉइड करिए। और जो भी मेडिसिन खा रहे हैं तो उसके साइड इफ़ेक्ट को चेक करते रहिए। अगर कोई और डिजीज़ साथ में है तो उसका ट्रीटमेंट एक्स्ट्रा चाहिए होता है। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू।